सगोनी स्टेशन से यात्रा करने वाले यात्रियों को अब नहीं करना पड़ेगा रेल पटरी पार, रखा गया फुट ओवर ब्रिज सेट। तीसरी लाइन के साथ बढ़ जाएंगी यात्री सुविधाएं। कटनी बीना रेल सेक्शन के छोटे छोटे रेलवे स्टेशनों से यात्रा करने वाले यात्रियों को तीसरी रेलवे लाइन का कार्य पूर्णता की ओर है। ऐसे में यात्रियों के लिए सुविधाओं का विस्तार भी हो रहा है। सगोनी रेलवे स्टेशन प्लेटफार्म पर ऊपर सेट का निर्माण हो चुका है। वहीं रेलवे स्टेशन सगोनी में भी फुट ओवर ब्रिज के साथ सेट को क्रेन की मदद से उठाकर सेट रखा गया है, जिसके लिए करीब 2 घंटे का बिल लिया गया था। सगोनी रेलवे स्टेशन के आसपास करीब आधा सैकड़ा ग्रामीण अंचलों के रेल यात्रियों को इस सुविधा का लाभ मिलेगा। दरअसल फुट ओवर ब्रिज नहीं था तो यात्रियों को पटरी को पार करना पड़ता था, जिससे हादसे का खतरा बना रहता था। अब रेलवे स्टेशन सगोनी में प्लेटफार्म की ऊंचाई बढ़ाए जाने के साथ फुट ओवर ब्रिज का सेट रखे जाने के बाद सुविधाओं का लाभ यात्रियों को मिलेगा।